अरे बाप रे बाप, मैंने कल ही नई गाड़ी खरीदी और उसे एक चोर ने चुरा लिया और वह यहीं से भाग रहा है। लेकिन जो गाड़ी चोरी की है, आज उसका गाड़ी का पापड़ बनेगा। मुझे तो लगता है यही गाड़ी चोरी का होगा। लेकिन इसे देखने से पहले जो भी इंडियन आर्मी से पीआर करता है तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और जाते जाते कमेंट में इंडियन आर्मी लिख दो। दैया रे दैया, इसका तो पापड़ ही बन गया।